जब घमंड दयालुता से मिलता है तो क्या होता है। ये एक दिल छू लेने वाली कहानी है जो आपको बहुत पसंद आएगी। एक बार की बात है, एक घने हरे जंगल में एक तोता और एक छोटी चिड़िया रहते थे। वे पड़ोसी थे, लेकिन ओह, वे कितने अलग थे। तोते को अपने चमकीले हरे पंख दिखाना बहुत पसंद था। देखो मुझे, मैं सबसे स्मार्ट और सबसे सुंदर हूं, वह कहता था। लेकिन चिड़िया, वह शांत और दयालु थी, हमेशा दूसरों की मदद करती थी। एक दिन एक शिकारी पिंजरा लेकर आया। बीजों के लालच में तोता फंस गया। उसने मदद के लिए पुकारा, लेकिन कोई नहीं आया। चिड़िया के जल्दी से उसने अपने दोस्तों को इकट्ठा किया, शिकारी का ध्यान भटकाया और तोते को आजाद कर दिया। शर्मिंदा होकर तोते ने कहा, धन्यवाद, तुमने मुझे बचाया, मैं गलत था। चिड़िया मुस्कुराई। एक सच्चा दोस्त हमेशा जरूरत में मदद करता है। याद रखना, कभी घमंडी मत बनो और हमेशा अपने दोस्तों के साथ खड़े रहो।